Good morning to everybody. Today we are appeared here, assembled here, basically to relieve the problem, which is the common man problem for the civil services parents, is what? What exactly is the optional? How to choose the optional? Role of the optional. Optional ka role kya hai? ऑप्शनल को चूज क्यों किया जाए, कैसे किया जाए, एंड वन ऑफ द बेसिक फंडामेंटल थिंग यू शुड हैव टू अंडरस्टैंड अबाउट दैट, व्हाट वे ऑप्शनल प्रोवाइड यू एज, दैट इज वन ऑफ द सिग्निफिकेंट थिंग यू शुड हैव टू कंसीडर ओवर हियर, व्हाट वे किस प्रकार से, किस रूप से ऑप्शनल आपको एक स्पेशल रोल प्रदान करता है, किस में आपकी सफलता में, व्हाट एग्जैक्टली इज द बेसिक थिंग यू शुड हैव टू अंडरस्टैंड अबाउट दैट, बिकॉज UPSC is an examination. This is an examination of strategy. इसमें सबसे बड़ी बात क्या होती है? चतुरता, चपलता, या किस प्रकार से आप strategy design करें? और इसकी strategy को कह सकते हैं, it is a kind of master stroke, तो मैं discuss भी करता रहूंगा बार बार. Because in this examination, you have to get selection in a huge, you can say, rush over there. More than 7 to 10 lakh people used to appear in this examination. And within 1,000, you should have to achieve a proper position also, proper IES. It means between 100 to 150, you can say achieving the bars, you can have that IES position over there. So, iske liye aapko strategy ko design karna hoga, samajhna hoga. Aur isme jo sabse badi bhumika hoti hai, one of the significant role you can find over there is what? It is the role of optional. Optional, and if you talk about optional, it is the deciding factor. It is the deciding factor. Always keep in mind, it decides the fates of your. And most of the students used to, you can say, return back after facing interview, and that they used to say that for the very few marks I lost the competition, I lost the race. Bahut thode marks se main is race mein safal nahi ho saka. Uske piche reasons kya hai? If you go to the analytical part over there, you will find that you will missing the link. You have no idea regarding that, how to proceed for the optional, and what way, what powerful way the optional provides you an edge over there. And keeping in view of that, what you have to do in your life, whatever you have to do in your strategic preparation, aapke strategic preparation mein sabse badi bhumika kya hogi? Since the day you decided to go for the UPSC examination. Aur ye yatra kahan se shuru hoti hai? Ye yatra shuru hoti hai prelims ke संरचना से, प्रीलिम्स के ऑप्शनल की जहां बात आप करते हो, विशेषता की बात करते हो, द थिंग केम टू प्रोमिनेंस ओवर देयर. और प्रीलिम की जब स्ट्रेटेजी तैयार करती हो, कभी भी जो वन ऑफ द मेजर प्रॉब्लम इनपुट्स बच्चों का मिलता है, दे गो टू द प्रीलिम्स इन अ डिफरेंट वे. प्रीलिम्स की तैयारी वो अलग करते हैं, एंड सो फार मेंस आर कंसर्न्ड, मेंस की तैयारी वो अलग करते हैं. एंड दिस इज नॉट हैपन, ये बिल्कुल गलत है. There is no procedure, there is no technical, you can say, efficacy that the preparation method should be different. No, the preparation method is based on all the three stages of examination. All the three stages of examination ka tatpar arth kya hai? It is what? The prelims examination. The first part is what? It is preliminary examination. Then the mains examination, and apart from that, interview examination. If you talk about prelims, if you talk about mains, if you talk about interview, it is a tripartite strategy. Ye strategy kya hogi? Ye tripartite strategy hogi. This is a tripartite strategy. And in this tripartite strategy, the major deciding factor came to prominence, this space. Is charam seema pe tab aap pahunchoge, when the two facets are with you, the basic fundamentals of what? Prelims. It is what? PT.
And the basic fundamentals of what? It is what the mains. If you talk about the prelims, if you talk about the mains, so what is that? The base begins from here. Base ki shuruaat kahan se ho rahi hai? It begins from the PT. And the level is going to be increasing when you reach to the level of mains. Because the psychomotor, the strategy for the prelims examination are totally different. The mindsets are totally different. It requires your speed and accuracy. The PT examination is what? Accuracy should be there. A speed should be there. And the third thing is that, what exactly is your analytical capacity? Kisi cheez ko kis prakar se aap analyze karte? Then aapke critical thinking, decision making mein kitni effective hoti hai? That is the reason why. In the very beginning stage, the mental strength, the perseverance and the decision making and the capacity to what? Selecting and rejecting. What way you are confident over there? That is the reason why. It is what? It is objective type of question and mainly based on the fundamental part of what? That MCQ. MCQ shows about your what? Accuracy. One of the major things, jo sabse important cheez hai MCQ ka, how accurate you are, how precise you are, how concept clarity you have. There should not be any ambiguity regarding that. So UPSC filter karke kya karta hai? Aapko ek accurate bana deta hai. Aapko time management bata deta hai. Aapke perseverance ko thik karta hai. This is the first stage of examination. And the strength of first stage of examination comes from your second stage of examination. And how it is strengthen your principles. Aapke PT ka strength aata kahan hai? When you go for the mains pattern over there. And mains pattern is what? Intensive study, comprehensive study of all the basic fundamental papers of UPSC. UPSC ke fundamental certain papers hain, jinko kehte hain conventional paper. And the conventional paper is the core strength of your. And what are the conventional paper? The conventional paper is what? It is history. It is polity. It is geography. And the fourth one is what? It is economy. These are the conventional paper of UPSC. And these are the root, these are the base of UPSC, and these are the base of your education system, education pattern, because UPSC civil services examination, the civil servants are not the specialist. Ek cheez ko dhyan mein rakh loge, ke jo civil adhikari hote hain, wo specialist nahi hote. Specialist ka arth kya ho gaya? Koi aadmi engineer hai, to keval usko jankari engineering ki. Koi agar medical science ka hai, wo specialist hai. Usko jankari medical science ki. Koi electronics engineer hai, to usko jankari kis cheez ki hai? Electronic. Nahi. It is the requirement of a generalist. You are an engineer. You are a doctor. It hardly matters to them. The matter is that you should have a knowledge about the general ideas regarding that. And what type of general ideas? The general idea to run the machinery of the government. And the machinery of government is based on the idea of political system, social system, economic system, cultural system. Apart from that, science and technology, ecology, environment, many more things are with that too. Chunki ek generalist, wo har kshetr ki jankari hoti hai aur uski jankari rakhna hai. Because a civil servant is not at all a specialist, he is a generalist. Because ek IAS adhikari ko revenue department se lekar ke police adhikari tak ki jankari hoti hai. Chunki jo sabse bada jail ka bada adhikari hota hai, IG prison, that happens to be an IAS officer. So that is the reason why this kind of a structure has been designed over there. And the preparation for that kind of examination begins from the fundamental process. And these fundamental process, if you talk about that, I will discuss in elaborate way. If you talk about history, polity, geography, and that what we can say, economics, it covers all the paper 1, paper 2, paper 3, and paper 4 of what ethics integrity of general studies. So students should have to consider about
this kind of activities over there, then they can develop more, you can say, themselves accurately in the PT. PT ko strengthen kab kar sakte hain? PT ko strengthen tabhi kar sakte hain jab हिस्ट्री का बेसिक आइडिया होगा, पॉलिटी का होगा, कल्चर का होगा, इकोनॉमी का होगा। क्योंकि ये जो क्वेश्चंस का पैरामीटर होता है, एमसीक्यू का जो पैरामीटर है, ये चार फंडामेंटल प्रिंसिपल पे मिलता है, जिसमें सबसे पहली चीज क्या होती है, फैक्ट्स जरूर होंगे, फैक्ट्स के साथ में क्या होंगे, कॉन्सेप्ट जरूर होंगे, कॉन्सेप्ट के बाद कहेंगे हम लोग क्या देखते हैं, एप्लीकेशन उसके जरूर होंगे, और फिर क्या है, कॉन्टेम्पररी होंगे। ये फंडामेंटल प्रिंसिपल है, और ये चीज का डेवलपमेंट तब होगा, एक्विजिशन तब होगा, स्ट्रेंथन तब कर सकते हैं, व्हेन यू वुड बी वेरी मच कन्वर्सेंट इन द पार्ट ऑफ व्हाट योर पेपर, यानी सेकेंड स्टेज ऑफ एग्जामिनेशन को जब अपने आप कंट्रोल में करेंगे, व्हेन एवर यू कैन gather this part over there, then it will be a very effective part of that. So what is that? These all three stages, stage 1, stage 2 and stage 3, all these three stages are what we can say, it is interconnected, interlinked. Ye sab ke sab interdisciplinary, ye sab ke sab interdisciplinary hai. In interview, those candidate can do with better part of that, who has a very better understanding about the fact. इंटरव्यू में सबसे अच्छा जवाब कौन देगा, जिसको फैक्ट की जानकारी है, फैक्ट के साथ में किस चीज की जानकारी, कॉन्सेप्ट की, या कॉन्सेप्ट के बाद क्या है, एप्लीकेशन, एप्लीकेशन के बाद क्या है, चूंकि, और वो कहां से डेवलप होगा, इट डेवलप फ्रॉम पीटी एंड इट डेवलप फ्रॉम मेन. सो दिस इज द रीजन व्हाई देयर इज ए नो सेपरेट काइंड ऑफ प्रिपरेशन फॉर इंटरव्यू. Interview is your basic strength, and that is the reason why for interview your knowledge has been tested. Aapke knowledge ka aaklan, avlokan, mulyankan kiya ja chuka hai ki aap fit ho. Isliye jo interview ka dynamics hai wo bilkul alag hota hai. Alag kyon hota hai? The board member wanted to exchange your view. आपके विचारों के आदान प्रदान को करना चाहते हैं, जानना चाहते हैं कि आप एडवर्स कंडीशन में, सिचुएशंस में, या कठिन परिस्थिति में मेंटल स्ट्रेस को कैसे रिलीफ करते हो, आपका डिसीजन मेकिंग समस्याओं के कंडीशंस में कैसा, आपके विचारों को जानना चाहते हैं. दैट इज द बेसिक पार्ट ओवर देयर. सो व्हाट एग्जैक्टली द थिंग यू शुड हैव टू कीप इन योर माइंड व्हाइल प्रिपेयरिंग फॉर द यूपीएससी एग्जामिनेशन, you should have to do all out effort. आपको किसी भी दृष्टिकोण से, किसी भी पहलू से, किसी भी कमियों को हम लोगों को छोड़ेंगे नहीं, और हमेशा एक चीज को मान के ध्यान में रखेंगे, it is a full package of preparation. Not PT की कभी भी तैयारी अलग से नहीं होती, mains की अलग की तैयारी नहीं होती, interview की especially तैयारी नहीं होती, केवल interview में अपने आप को dress sense से लेकर के अपने आप को डिसिप्लिन होने की व्यवस्था होती है, अदरवाइज कुछ भी नहीं होती. तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज, जिस चीज के लिए, और मैं आज असेंबल हुआ हूं किस चीज के लिए, कि व्हाट वे द रोल ऑफ ऑप्शनल प्ले अ सिग्निफिकेंट रोल. ऑप्शनल की क्या सबसे बड़ी भूमिका होती है, इस चीज को जानने के लिए हम लोग असेंबल हुए हैं. आज ये डिस्कशन मैं कर रहा हूं, आपके निरंतर बार बार बहुत सारे मेल आते हैं, डिस्कशंस आते हैं कि भाई कैसे ऑप्शनल का चयन किया जाए, तो एक बहुत बड़ी गंभीर समस्या है. दिस इज वन ऑफ द टिपिकल प्रॉब्लम ऑफ द स्टूडेंट्स लाइक दैट टू. कोई कहता है कि मैं साइंस बैकग्राउंड से हैं, हमें इंजीनियरिंग अच्छा लगता है. कोई कहता है मैं मेडिकल साइंस से हैं, हमें मेडिकल साइंस में फिजियोलॉजी और एनाटॉमी अच्छा लगता है. कोई कहता है मैं मैथमेटिक्स से एमएससी कर चुका हूं, बहुत इंटेलिजेंट रहा हूं, वो लेना चाहता हूं. कोई कहता है इतिहास. तो देर आर सो मेनी प्रॉब्लम्स, देर आर सो मेनी डिमांड्स रिगार्डिंग दैट. बट आई वुड से दैट यू शुड हैव टू ऑर्गेनाइज योर सेल्फ इन ए डिफरेंट वे, एंड वॉट वी कैन से इन ए डिफरेंट मैनर टू गो विद दैट टू. और मैं कहूंगा कि डिफरेंट वे से, डिफरेंट मैनर से उस चीज को वो लेकर के चले, ताकि उसे फुल पैकेज की तैयारी में आसानी हो और आसानी से वो सफलता मिल सके. उस सफलता के पहले एक जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज कह सकते हैं, यहां पे हेडिंग मैंने दिया है
why optional is important. एक छोटा सा सवाल है ना कि optional क्यों important? This is first query regarding that. Why it is? Then I'll say that, I would say that, how it is and what should be the preferable part of that. Optional क्यों important है, उसकी भूमिका क्या है, ये जानना जरूरी होगा. Second thing is that this is the gateway to success. Gateway to success का मतलब क्या है? Its role is prime. इसका जो रोल है, इसकी जो भूमिका है, बहुत अहम होती है. और इसकी भूमिका के अहम रहने का सबसे बड़ा कारण क्या है? अगर सवाल करते हो, इस सवाल का जवाब आसानी से दिया जा सकता है कि इसकी भूमिका सबसे ज्यादा क्यों क्या है. इट इज द गेटवे टू सक्सेस. इट इज द गेटवे टू सक्सेस की अगर बात करते हैं तो वॉट इज इंपॉर्टेंट पार्ट वी कैन फाइंड ओवर देयर. वी कैन फाइंड ओवर देयर गेटवे की बात करते हैं why it is, the answer should be very much clear regarding this one. Any options that carries two papers and each paper carries 250 marks. और हर एक पेपर क्या देखते हैं, 250 नंबर के होते हैं और दोनों पेपर मिलाकर के 500 मार्क्स के पेपर होते हैं. जस्ट इमेजिन अबाउट दैट टू. और 500 मार्क्स में बहुत आसानी से बच्चों को 300 प्लस मार्क्स आ जाते हैं. जस्ट इमेजिन अबाउट दैट द रोल ऑफ ऑप्शनल. यू शुड हैव टू बी वेरी मच क्लियर अबाउट दैट. इज इट क्लियर? एक फंडामेंटल चीज तो पता चल गया कि ऑप्शनल पेपर कोई भी एक सेलेक्ट ऑप्ट किया जाता है तो वो 500 नंबर के होते हैं और दो भागों में बटा हुआ होता है. और अक्सर देखा गया है कि 500 में 300 नंबर आपके आ जाते हैं. तो जस्ट इमेजिन अबाउट दैट टू कि आपके लिए एक बहुत बड़ा हर्डल या बहुत बड़ी समस्या का निवारण हो जाता है. चूंकि उसमें आपकी विशेषता है, चूंकि उसमें आपकी विशेषता है, वो आपका मेजर स्ट्रेंथ होता है. दैट इज सिग्निफिकेंट पार्ट ऑफ दैट. Another significant thing you should have to consider over there. Another important part की अगर कहते हैं consider किया जाए इसके साथ में तो देखते क्या है. And that is the reason why it is the gateway to success. अगर सवाल है, आपके मन में कोई आशंका है, शक सुबह संदेह है, तो ये clear हो जाता है कि ये 500 नंबर का है, 500 marks का है. और मैं पूरा सब जानते ही हैं आप कि 1750 से लेकर करके 275 मार्क्स इंटरव्यू की बात करते हैं. लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि 500 नंबर का है, इसमें आप 300 नंबर और ये आपका सुरक्षित है, ये आपका स्ट्रेंथ है, ये आपका बेस है. तो दैट शुड नॉट मिस्ड आउट. इसको कभी भी मिस नहीं किया जाए. इसलिए इसकी रोल, इसकी भूमिका बहुत अधिक है. सेकेंड थिंग है इट स्ट्रेंथ है ना, इट स्ट्रेंथन योर पेपर वन. अब क्या देखते हैं इसकी जो सबसे बड़ी विशेषता क्या है जिसको मैं क्लियर करूं आपको. What is important part regarding that? इसकी जो सबसे बड़ी विशेषता क्या नजर आती है कि UPSC द्वारा जो GS के mains के पेपर होते हैं, whatever the topic of the mains are there, ये कुल मिलाकर के 1000 के होते हैं, 1000 marks के होते हैं. और 1000 marks को चार पेपर में बांटा गया है जिसको कहते हैं पेपर वन. दूसरा सेक्शन क्या है, पेपर टू का सेक्शन है. तीसरा सेक्शन क्या है, पेपर थ्री का सेक्शन है. चौथा पेपर क्या है, जो कह सकते हैं पेपर फोर का सेक्शन है. और पेपर फोर का सेक्शन एथिक्स इंटीग्रिटी है, जो कि आपके लिए वेरी क्लियर कट चीजें हैं. पेपर थ्री की बात करते हैं, क्या देखते हैं यहाँ पर, इकोनॉमिक से कंसर्न है, या क्या देखते हैं, पॉलिटी के साथ IR है, या और भी चीजें इसके साथ जुड़ी है. इसमें क्या देखते हैं, हिस्ट्री है, ज्योग्राफी है ना, सोशल इश्यू, सोसाइटी की बात करते हैं. ये सभी 250 ईच मार्क्स के होते हैं. इज दैट क्लियर टू यू? तो ये कुल मिला करके ये डायनामिक्स कितना है, पेपर वन है, इसमें हिस्ट्री है, पॉलिटी है, सोसाइटी है, ज्योग्राफी है. पेपर टू की बात करते हैं, इंटरनेशनल रिलेशंस है, पॉलिटी एंड गवर्नेंस है ना, ये सारे के सारे पेपर्स हैं. पेपर थ्री देखते हैं, ज्योग्राफी है, इकोलॉजी है, एनवायरनमेंट है, साइंस एंड टेक्नोलॉजी है, इकोनॉमिक्स है, अगेन इकोनॉमिक्स में भी बजट से लेके इकोनॉमिक सर्विस सारी चीजें हैं. और ये सारी चीजें हर बच्चे इसको अटेम्प्ट करते हैं. इज इट क्लियर टू यू?
और जीएस में आपको कितना कवर करना है, 20 क्वेश्चंस कवर करने होते हैं बच्चे, हमेशा याद करो। समय कितना होता है, 3 घंटे। एवरी मोमेंट यू आर लूजिंग 9.1 मार्क्स के आसपास, या तो आप गेन कर रहे हैं या तो आप लूज कर रहे हैं, ऑन एन एवरेज की बात मैं कर रहा हूं। और जीएस के पेपर को सभी अटेम्प्ट करते हैं, जीएस के पेपर में कभी भी चित्त कितना भी आप पढ़ो, 20 के 20 क्वेश्चंस को आप करेक्ट कर करके नहीं आ सकते हैं ना लिख सकते हैं। ज्यादा से ज्यादा पहुंचते हैं 16 क्वेश्चन 17 क्वेश्चन 18 क्वेश्चन। चैलेंजेस सबको सबके लिए बराबर है। जीएस के क्वेश्चन में अगर टफ है तो सबको लिए टफ है, आसान है तो सबके लिए आसान है, और सभी प्रयासरत रहते हैं किसमें, जीएस में। तो देर आर वेरी टफ कॉम्पिटिशन इन द जनरल स्टडीज पेपर, इफ द क्वेश्चन आर क्रिटिकल एंड द टफर पार्ट ऑफ दैट इट इज क्रिटिकल टू ईच एंड एवरी पर्सन, इट इज नॉट गोइंग टू मेक एनी रेस्पाइट टू एनी काइंड ऑफ पर्सन ओवर देयर। अगर कोई कहता है कि मेरा साइंस बैकग्राउंड है, जैसा कि मैंने पहले कहा आपको, आप कोई कहता है कि मुझे साइंस बैकग्राउंड है, कोई कहता है ह्यूमैनिटीज बैकग्राउंड है, मेरे लिए आसान या कठिन होगा, ऐसा कदापि नहीं। और अभी के जो कहा जा सकता है, जो टेक्निकलिटीज में सबसे इंपॉर्टेंट चीजें क्या नजर आ रही है इन दिनों सबसे ज्यादा क्वेश्चंस का की संख्या आजकल बढ़ी हुई नजर आती है किसमें, इकोलॉजी और एनवायरमेंट में, और साइंस एंड टेक्नोलॉजी। इसके पीछे एक कारण है, मैं बच्चों बता दे रहा हूं, लिख लो आपको, निरंतर पिछले 7 साल से इकोलॉजी, एनवायरमेंट, साइंस एंड टेक्नोलॉजी या डिजीज से रिलेटेड क्वेश्चंस ज्यादा आ रहे हैं। उसके पीछे कारण क्या है, तथ्य क्या है, इंडियन फॉरेस्ट सर्विस की प्रतियोगिता भी एक कंबाइंड परीक्षा है जो इस कंडीशंस में पूछी जा रही, यही कारण है कि इकोलॉजी और एनवायरमेंट का सवाल ज्यादा आ रहा है। बच्चे पूछते हैं इसके पीछे रीजंस क्या है, इसके पीछे रीजंस क्या है कि इकोलॉजी एनवायरमेंट मतलब है IFS इंडियन फॉरेस्ट सर्विसेज का जो प्रीलिम्स एग्जामिनेशन होता है, दिस इज द कंबाइंड एग्जामिनेशन विद द UPSC प्रीलिम्स एग्जामिनेशन ओवर देयर, एंड दैट इज द रीजन व्हाई द डोमिनेंसी ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी टू कम इकोलॉजी एनवायरमेंट एंड डिजास्टर्स मैनेजमेंट काइंड ऑफ थिंग्स आर अवेलेबल विद दैट टू। सो 10 to 15 क्वेश्चंस नॉर्मली यूज टू प्रिवेल इन दैट सर्कमस्टांसेस एंड कंडीशन, इज इट ओके? So that is why it is equally what we can say advantageous and what we can say that disadvantageous part of that. ये सबों के लिए एडवांटेज और डिसएडवांटेज का पहलू, क्योंकि हर एक बच्चों को जीएस का पेपर 1, पेपर 2, पेपर 3, पेपर 4 पढ़ना, इट इज अ कॉमन पार्ट ओवर देयर। और होता क्या है कि अगर आप 1000 में अगर आपने क्वेश्चन ही 15 अटेम्प्ट किया है, अगर क्वेश्चन ही आपने 750 नंबर का किया, तो नेचुरल सी बात है कि 40 to 45% से आगे गाड़ी नहीं बढ़ पाती, यू कांट गो अहेड विद दिस पार्ट ऑफ दैट टू। तो इन दिस कंडीशन देयर इज अ वेरी कट थ्रोट कॉम्पिटिशन ओवर देयर एंड यू कांट फाइंड रेस्पाइट ओवर देयर। और यहां पर आपको स्ट्रेटेजिकली डिजाइन करना होगा अपने आप को कि कम से कम रेस में भी हम अच्छा से अच्छा करें, लेकिन अच्छे से अच्छे करने के पीछे स्कोप नहीं होता है, 20 क्वेश्चंस के जवाब देने होते हैं, समय आपके पास 3 घंटा है, इसलिए क्वेश्चन को अगर स्टैंडर्ड मेंटेन किया अच्छे से, 14, 15 या 16 क्वेश्चन देते देते आपका समय समाप्त हो जाता है, क्योंकि यू हैव टू मेंटेन द क्वालिटी ऑल्सो, क्वालिटी को डिग्रेड नहीं कर सकते हैं। ऐसा नहीं कि लास्ट मोमेंट में आपने कुछ भी खींचना शुरू कर दिया, द हैंड राइटिंग एलिजिबिलिटी शुड बी देयर। सो कीपिंग इन व्यू ऑफ दैट, स्कोप ऑफ रेजिंग मार्क्स आर वेरी लेस, very few over there. Is it clear to you? Is it clear? Without any doubt, is it clear? So now come to major point over there. What is important thing? What is the thing regarding that GS के लिए paper 1 है, 2 है, 3 है, 4 है? अभी मैं इसे की चर्चा नहीं कर रहा हूँ, बाद में करूँगा, आगे मैं आपके optional की बात करता हूँ. It helps to understand the interdisciplinary approach and it manages the time to revise in a short time. सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है, नोट कर लो, ऑप्शनल का चयन वैसा करें, है ना, दैट काइंड ऑफ ऑप्शनल यू शुड हैव टू ऑप्ट, यू शुड हैव टू सेलेक्ट, यू शुड हैव टू फॉलो दैट टू व्हिच प्रोवाइड्स यू सपोर्ट इन पेपर 1
GS paper 1, GS paper 2, GS paper 3, GS paper 4 and essay and as well as interview. Is it okay? I think one doubt must be clear to you. If you are asking the doubt regarding that, why optional is important and why to choose optional paper, the answer I have already given to you. Answer, optional carries 500 marks. In that 500 marks, you can fetch easily 300 plus marks. Is it clear? Second thing, the preliminary paper, history, polity, economy, geography, and whatever the things are there, apart from the conventional current affairs part are there. That is the basis about that too. But the paper one, paper, because the prelims marks are not going to combine for your mains examination and final, because that has only of a qualifying nature. Uska jo nature hai, wo bilkul qualifying nature hai. To is sandarbh mein ya is conditions mein hum log kya kahenge? इस संदर्भ में इस कंडीशंस में क्या कहेंगे कि हमें पीटी की परीक्षा को स्ट्रेटेजिकली डिजाइन करके सफलता पाना है. उसके ऊपर भी मैं लेक्चर दूंगा कि रिस्क अगर लेते हैं तो कैसे लेते हैं, कैसे कैलकुलेटेड रिस्क लेंगे. इन द नेक्स्ट सीरीज ऑफ वीडियो आवर चीफ कोऑर्डिनेटर मिस्टर शुक्ला विल गिव द डिलीवरी मैसेजेस रिगार्डिंग दिस वन. सो व्हाट इज इंपॉर्टेंट थिंग, दैट इज अगेन स्ट्रेटेजी. यू हैव टू ओनली क्रैक द प्रीलिम्स. In the second part of that, there are four major sections. You know it very well. Paper 1 hai, paper 2 hai, paper 3 hai, paper 4 hai. Ab dhyan ye do ki is pratispardha prayukta pariksha mein samay ki kami hoti hai. Revision karna zaruri hota hai. To vaise optional ka chayan karo jo aapke paper 1 ko help kar de, jo aapko paper 2 ko help kar de, jo aapke paper 3 ko help kar de और पेपर चार को भी आपके हेल्प करते. इज दैट क्लियर? कंडीशंस क्या है कि ऑप्शनल पेपर आप ऐसा लो कि एक बार आपने ऑप्शनल पढ़ लिया वो ऑप्शनल आपका बेस हो गया और उसके आधार पर आप पेपर वन की भी तैयारी करो, सपोर्ट मिलेगा, पेपर टू की भी तैयारी करो, पेपर थ्री की भी, पेपर फोर की भी. थोड़ा सा मैं ब्रीफ कर दूं, जहां तक पेपर वन का सवाल उठता है वहां पे हिस्ट्री है, वहां पे कल्चर है, वहां पर सोसाइटी है, वहां पे ज्योग्राफी. दूसरा अगर आते हैं पीएसआईआर यानी पॉलिटी गवर्नेंस के साथ इंटरनेशनल रिलेशंस जैसी चीजें, ये एक लंबा चैप्टर और ये बहुत ही ज्वलंत है और पूरा के पूरा पॉलिटिकल सिस्टम का बेस, तो ये सेक्शन कवर हो जाए. तीसरा सेक्शन देखते हैं तो क्या देखते हैं हम लोग कि जब हम देखते हैं ज्योग्राफी का सेक्शन देखते हैं या इकोनॉमी का सेक्शन देखते हैं तो प्लानिंग है, इकोनॉमिक है, इकोनॉमिक डेवलपमेंट है, उसमें इंटरनल सिक्योरिटी भी मिल जाता है हम लोग के पीआईआर में, इकोनॉमी है, इकोनॉमिक सर्वे, ये सारी चीजें. साथ ही साथ आगे चल के क्या देखते हैं, डिजास्टर्स मैनेजमेंट भी. और जो चौथा पेपर है वो बड़ा ही यूनिक है, इसके लिए थोड़ा सा मैं बताना चाहूंगा आपको. पेपर फोर्थ बहुत ही डायनामिक पेपर है और 2013 में इसको इंडक्ट किया गया था पेपर फोर. और पेपर फोर का मतलब क्या है, इसमें जो मेजर टर्म है वो इथिक्स है. इथिक्स के साथ में इंटीग्रिटी है. अनदर वन इज एप्टीट्यूड. इफ यू टॉक अबाउट दिस, दिस इज द डायनामिक्स ऑफ आवर कल्चर, सोसाइटी, पॉलिटी, इकोनॉमी and mindset pattern of the values. ये पूरी की पूरी चीज क्या है, हमारे ethical process को, हमारे values को, हमारे sense of morality को ये integrate करती है. और इसका जो root है, अगर इसके root की हम बात करेंगे, इसका root कहाँ से trace करते हैं हम लोग, you can trace the root from, you can say history and culture. History and culture से इसका root सामने नजर आता है. It means जो अप्रोच आपको रखना पड़ेगा, अगर सवाल पूछा जाए व्हाट शुड बी द अप्रोच टू स्टडी टू कवर ऑल द जनरल स्टडीज पेपर आफ्टर ऑप्टिंग ऑप्शनल पेपर, योर अप्रोच शुड बी इंटरडिसिप्लिनरी. प्लीज नोट इट डाउन, व्हाट शुड बी, इट शुड बी इंटरडिसिप्लिनरी. आपका अप्रोच क्या होगा, व्हाट शुड बी द अप्रोच ओवर देयर,
it should be interdisciplinary approach. Opting that kind of optional paper, which can provide you a big support or help to understand about what we can say, paper 1, paper 2, paper 3, and paper 4. And there should be, it is interdisciplinary approach. Interdisciplinary approach, matlab kya hai? Agar aap heritage padhte ho, culture padhte ho, to culture ka direct sambandh kisse hai? Value se hai. Life se hai. It is what interdisciplinary approach. Agar historical development pe aap kehte kya ho, monarchy ki baat karte hain, ancient time mein, recent time mein kya dekhte hain, democracy ki baat karte hain, to monarchy democracy ka base kahan se nikal ke aata hai? Polity and governance se nikal kar ke aata hai. Administration ki baat karte ho, modern administration ek classical administration tha, ancient administration tha, bureaucracy ka concept Hindustan mein modern administration se aata hai, present time mein bureaucracy ka concept kya dekhte hain? British administration se aata hai. It is what? It is interdisciplinary approach over there. और ये interdisciplinary यहाँ आपने approach रखा, तो क्या होगा? वैसा optional paper आपको paper 1 में सहायता देगा, paper 2 में सहायता देगा, paper 3 में और paper 4 में भी सहायता देगा. तो again one fundamental thing is clear before you that your approach should be completely interdisciplinary, and it helps you. Short time. जो सबसे बड़ी समस्या क्या होती है? When the time is very short and less than 2 weeks left for the mains examination, उस period में आप revision कैसे कर पाओगे? It is not possible to go through the voluminous books. Very difficult. उस conditions में क्या होता है? Whatever the short notes you have prepared for yourself, it is going to help you out in a bigger way, in an extensive way. In a bigger way. So it helps you a lot to understand about what we can say time management. It manages the time to revise in a short time. Agar aapne culture padha hai, to culture ko value se add karoge, culture ko history se add karoge, culture so political development se add karoge, culture heritage, ye polity ka bhi section hai. Khat diya ki baat aati hai, bahut sare sites heritage sites hote hain, international heritage sites bhi hain ya national heritage sites bhi hain. That is the part of what? Cultural activities. Bahut sare festivals hain, it is again the part of culture over there. So this way it is going to help by that way. To teesra spashtikaran samne aa jata hai, clarity regarding that too. That kind of optional paper you should have to opt that provide you to help of reducing your time and your interdisciplinary approach. Interdisciplinary approach ka har kadam pe ya kaha ja sakta hai, har pad pe uska help ya keh sakte hain ki uski sahayata aapko har hal mein milti chali jayegi. That is important part over there. So the next slide should be okay. So this is the important thing. What is that advantage of the optional? It helps you to understand interdisciplinary approach. Abhi maine discuss kiya aapko. It reduces the time for preparation. Iska kya labh hua? Ye preparation ke time ko kya dekhte hain? It reduces your time of preparation and effective time management and revision in a short span of time. So sabse bada advantage. Phir sawal uthta hai ki bhai kaisa optional liya jaye? कैसे अप्रोच को पढ़ा जाए? ऐसे ऑप्शनल पेपर को लो जो इंटरडिसिप्लिनरी अप्रोच के साथ साथ क्या देखते हैं? रिवीजन में क्या मदद कर? रिड्यूसेस द टाइम. सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या होता है? टाइम. टाइम मैनेजमेंट इज वन ऑफ द, और दिस टाइम मैनेजमेंट इज आल्सो गोइंग टू हेल्प यू आउट इन व्हाइल राइटिंग द मेंस एग्जामिनेशन. एग्जामिनेशन हॉल्स में देखते हैं इसकी बहुत बड़ी कहा जा सकता है कि भूमिका होती है. तीसरी चीज है इफेक्टिव टाइम मैनेजमेंट. चौथा है रिवीजन इन ए शॉर्टर स्पैन ऑफ टाइम. रिवीजन करने का वक्त नहीं मिलता है, हमेशा बच्चों का प्रॉब्लम. क्योंकि समझो आप कि चारों के चारों पेपर अगर आप लिख देखते हैं
तो पेपर वन ज्योग्राफी से लेकर के इकोलॉजी इन्वायरमेंट प्लस करंट अफेयर्स भी है। इतने सारे सब्जेक्ट के साथ में रिविजन करना आसान काम है क्या? नो। सो ट्राई टू ऑप्ट दैट काइंड ऑफ ऑप्शनल पेपर दैट शुड हेल्प यू इन मेकिंग द थिंग ऑफ द कंटेम्प्ररी पार्ट। और पेपर ऐसा हो, पेपर का चयन ऐसा हो कि वो ज्यादा से ज्यादा उसमें कन्वेंशनल चीजें हो। कन्वेंशनल का मतलब है स्टैटिक। स्टैटिक का मतलब है कि अगर एक बार आपने किसी सब्जेक्ट को पढ़ लिया तो उसमें परिवर्तन चेंज नहीं होना है। ऑप्शनल पेपर ऐसा लिया जाए, जैसे ऑप्शनल का एक छोटा सा उदाहरण दे रहा हूं, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन जो पेपर है वो मोर देन 50% दैट इज नॉन कन्वेंशनल डायनामिक है। अगर आपने 50% पढ़ा है तो 50% के लिए निरंतर न्यूज़पेपर मैगजीन न्यूज सुनना होगा। अगर नहीं सुना नहीं जाना तो फिर आप परफॉर्म नहीं कर पाओगे। आपका कन्वेंशनल जो भी क्वेश्चन होगा, व्हाट एवर द क्वेश्चन इज गोइंग टू बी कन्वेंशनल, बट द कनेक्टिविटी इज रिलेटेड विद व्हाट द करंट एंड कॉन्टेम्प्ररी पार्ट ओवर देयर। तो दैट वे यू शुड हैव टू बी वेरी मच डिसाइसिव दैट व्हाट सॉर्ट ऑफ ऑप्शनल पेपर शुड बी टेकन टू गो थ्रू दिस पार्ट ऑफ दैट, बिकॉज आपका उद्देश्य क्या है, यू हैव टू कम्पीट इन दिस एग्जामिनेशन। इसका पूरा के पूरा सर्वे भी किया गया है, I'll let you know about that too, the survey which has taken place over there. जो पहले मैंने आपको डिस्कस किया है, अगेन आई एम गोइंग टू मेक एन एनालिटिकल बेसिस ओवर दैट। सो वट इज दैट? इट प्रोवाइडेड योर सपोर्ट टू पेपर वन। और पेपर वन क्या होता है? 250 नंबर का क्या है आपका पेपर वन। ऑप्शनल पेपर बच्चा आप ऐसा सेलेक्ट करो दैट हेल्प्स यू इन पेपर वन, एंड पेपर वन कैरीज 250 मार्क्स। पहले मैं क्या बता चुका हूं, दिस कंप्राइजेस 500 मार्क्स। ऑप्शनल अपने आप में ही कितने मार्क्स का है? 500 का। एंड यू कैन इजली प्रोक्योर मोर देन 300 मार्क्स। देन it is going to provide you support of fetching more good marks in paper 1. Okay, optional paper is same and the effect and impact is there. It is what? Paper 1. Paper 1 ka matlab history hai, society hai, then geography hai, world hai, Indian geography. Ab aaiye paper 2. Paper 2 ki jab baat karte hain, isme polity hai, governance hai, international relations hai, इंटरनल सिक्योरिटी, देयर आर सो मेनी थिंग्स ओवर देयर। तो अगेन इट इज गोइंग टू सपोर्ट टू यू। आपने पढ़ा है 500 नंबर के लिए, 300 प्लस नंबर आ रहा है, प्लस इसमें भी उसकी भूमिका 25-30% होगी और रहेगी। आई विल जस्टिफाई अबाउट दैट। इज इट क्लियर? नाउ पेपर थर्ड, इट इज अगेन इफ यू टॉक अबाउट द सेक्शन ऑफ व्हाट, इकोनॉमी एंड अदर पार्ट ऑफ दैट, अगेन मेजर डेवलपमेंट, डिजास्टर डेवलपमेंट से लेके सारी चीजें। और सो फार पेपर फोर एथिक्स आर कंसर्न, अगेन 50% सपोर्ट यू शुड हैव टू अचीव इन एथिक्स इंटीग्रिटी एंड एप। दिस इज कंप्लीटली अ ब्रांड न्यू, और स्टिल द यू कैन से पैरामीटर ऑफ द एथिक्स हैज नॉट बीन फिक्स्ड इन ए प्रॉपर वे, एंड मोस्ट ऑफ द पार्ट्स आर व्हाट द बेस्ड ऑन केस स्टडी। ये जो पूरी तरह से एथिक्स किस चीज पे आधारित है, व्यवहारिकता है, केस स्टडी के ऊपर आधारित है। और व्यवहारिकता में जो केस स्टडी है ये अब तक डायनामिक है पूरी तरह से। जो आदमी जितना ज्यादा सब्जेक्ट के बारे में मेन जानकारी होगी इन ए मल्टीफेसेट वे, दे कैन डू इन ए बेटर वे फॉर द केस स्टडी पार्ट ऑफ दैट। तो 50% पार्ट ऑफ दैट प्रोबिटी गवर्नेंस एंड केस स्टडी, एंड द 50% पार्ट इज वॉट, मोरल से है, एथिक्स से है, इथिकल वैल्यू से है, कल्चर से है। दीज आर द पार्ट ओवर देयर। अगेन इट इज गोइंग टू हेल्प यू आउट इन पेपर फोर। एंड वन ऑफ द इंपॉर्टेंट थिंग आई वुड लाइक टू सजेस्ट टू यू रिगार्डिंग दिस वन, इट इज व्हाट? एसे। ओके, एसे। एसे अगर बच्चों मैं आपसे एक सवाल करूं, व्हाट डू यू मीन बाय एसे? एसे होता क्या है? व्हाट शुड बी योर आंसर? हैव यू हर्ड द नेम वर्ड? व्हाट डू यू मीन बाय एसे?
इट इज ए पीस ऑफ राइटिंग, लिख लो, इट इज अ पीस ऑफ राइटिंग। एंड द कंप्लीट मेन पेपर ऑफ जीएस इज ए पीस ऑफ राइटिंग, बट दैट पीस ऑफ राइटिंग इज नॉट रिक्वायर्ड फॉर दिस। ये पूरा के पूरा एग्जामिनेशन ए पीस ऑफ राइटिंग है, लेकिन एसे इज अ डिफरेंट पार्ट ऑफ पीस ऑफ राइटिंग ओवर देयर, एंड एसे कैरीज 250 मार्क्स, एंड दिस सेक्शन इज वेरी मच नेग्लेक्टेड, और इसको बिल्कुल लोग नहीं पढ़ते हैं। हमेशा याद रखना, एवरीवन यूज्ड टू नेग्लेक्ट इट। कहते कि मैं जानता हूं काउ इज ए फोर फुटेड एनिमल, गाय चार पैर वाला जानवर है, दूध देती। शुरू से लेके अब तक यही तक विडंबना बनी हुई है कि दिस काइंड ऑफ एसे इज नो इन यूपीएससी अकॉर्डिंग टू द सतीश चंद्र कमिटी रिपोर्ट और शशि थरूर कमिटी रिपोर्ट, एसे द कमीशन एक्सपेक्ट यू टू राइट ए ड्राफ्ट ऑन द बेसिस ऑफ दैट ए प्लानिंग कैन बी स्ट्रक्चर्ड एंड द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया कुड प्रोवाइड यू सैंक्शन ओवर देयर। उसके ऊपर सैंक्शन करे, उस चीज को लागू करे, उसको अप्लाई करे और योजना आपकी पास हो जाए। दैट काइंड ऑफ एसे इज रिक्वायर्ड फॉर दैट टू। और सिविल सर्विसेज के एसे के लिए कोई भी किताबें नहीं लिखी जा सकती, क्योंकि सिविल सर्विसेज का एसे का डायनामिक्स पिछले 3 साल में चेंज हुआ है। वो कोटेशन पे भी है, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा, नेचुरल कंडीशंस पे भी है ना, तो दैट इज इंपॉर्टेंट पार्ट ओवर देयर। और एसे की विशेषता क्या है कि वो पेपर 1 का सेक्शन लेती है, पेपर 2 का सेक्शन कवर होगा, पेपर 3 का होगा, पेपर 4 का होगा, कल्चर के ऊपर में एक एसे जरूर आएगा, पॉपुलेशन सोसाइटी के ऊपर में एक एसे जरूर आएगा, वेमेन एम्पावरमेंट की बात जरूर की जाएगी, है ना, महिला सशक्तिकरण की बातें कही जाएंगी, साइंस एंड टेक्नोलॉजी की बात भी लगातार कही जाएगी। तो कहने का उद्देश्य है इसे वही अच्छा लिख पाएगा जिसके पास आंकड़ा है। और आपके पास आंकड़ा क्यों है, आपके पास स्टैटिस्टिक क्यों है, कि आपने जीएस का प्रिपरेशन आपने किया है, आपके पास इकोनॉमिक सर्वे का भी आंकड़ा है, आपके पास बजट का भी आंकड़ा है, आपके पास सेंसस का भी आंकड़ा है, आपके पास इकोलॉजी इन्वायरमेंट का भी आंकड़ा है, पर्यावरण का भी आंकड़ा है। सपोज अभी कोविड जैसी चीज आई, अगर सवाल उठता है कि कोविड में क्या कारण था, दो सेक्शन पूरी तरह से फेलियर हुआ है, सोशल कह सकते हैं सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर तो फेल हुआ, हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर और एजुकेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर कोलैप्स किया है, उसके पीछे आप इसे लिखें, यू कैन राइट इन बेटर वे कि कहां पे गवर्नमेंट मशीनरी फेल है, कहां पे मेरा हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर फेल है, रूरल और अर्बन इंफ्रास्ट्रक्चर में कौन सा बड़ा गैप रहा। अच्छे से कौन लिखेगा, जो बच्चा जीएस का प्रिपरेशन कर रहा है, पेपर 1 का, पेपर 2 का, पेपर 3 का, पेपर 4 का। इसलिए यूपीएससी की ऐसे की किताब नहीं हो सकती, क्योंकि डायनामिज्म की बात कही जा रही है और इसमें ओपिनियन शो करना है, यू हैव टू पुट डाउन योर ओपिनियन ओवर देयर। ओके, तो व्हाट एग्जैक्टली द बेनिफिट यू आर गोइंग टू अचीव ओवर हियर, दैट ऐसे बच्चे सिलेक्शन करो, ऐसे ऑप्शनल को ऑप्ट करो जो आपको ऐसे में भी सहायता कर दे। इज इट क्लियर। दूसरी चीज, पेपर 1, पेपर 2, पेपर 3, पेपर 4 में भी सहायता करे। इज इट क्लियर। सो नाउ अनदर इंपॉर्टेंट सिग्निफिकेंट पार्ट रिगार्डिंग दैट, व्हाट, हाउ इट इज गोइंग टू हेल्प यू आउट फॉर इंटरव्यू। जो सबसे बड़ा हर्डल और सबसे ज्यादा मार्क्स वाला सेक्शन कौन सा है, इट इज योर इंटरव्यू। What is that? It is your interview. What is that? It is your interview. Interview की जो सबसे बड़ी विशेषता क्या नजर आती है, FIB, facing the interview board. And this carries maximum marks of what? 275. और interview का preparation फाइनल क्वालिफाई करने के बाद कदापि नहीं हो सकता है, क्योंकि देयर इज नो लिमिटेशन ऑफ इंटरव्यू। इंटरव्यू का कोई लिमिट नहीं, और इंटरव्यू में जो लेने वाले लोग हैं उनके पास 300 साल प्लस का तजुर्बा है,
comprises the experience of more than 300 years. Why? पांच लोगों का बोर्ड होता है, उम्र 65 से 70 साल की होती है, और अगर इसमें स्मार्ट अगर बनोगे तो सोचो वो सबों को 300 साल का तजुर्बा लेके स्मार्ट आदमी है। और ये बहुत अच्छी चीज, इंटरव्यू सबसे अच्छा किसका होता है? जिसका पेपर वन बहुत अच्छा है, जिसका पेपर टू, जिसका पेपर थ्री, पेपर फोर। और ये चारों कैसे अच्छा होगा? जब ऑप्शनल अच्छा होगा, है ना? और ऑप्शनल अच्छा होगा, और ऑप्शनल अच्छे होने से, मेंस के पेपर अच्छे होने से उसका ऐसे भी अच्छा होगा, और फिर इंटरव्यू में वो ड्राइविंग सीट पे बैठ जाएगा। और इंटरव्यू की जो सबसे बड़ी विशेषता है, जो चीज मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा, इंटरव्यू के लिए टर्म आता है, डेफ टर्म यूज किया जाता है, है ना? आपका डिटेल इंफॉर्मेशन चाहिए, आपका डिटेल इंफॉर्मेशन चाहिए। और आपका डिटेल इंफॉर्मेशन शुरू कहां से होता है? टेल मी। नाम से। वेरी गुड। नाम के बाद क्या होता है? नाम के बाद आपका जन्म होता है, होता है ना? बर्थ के बाद क्या होगा? प्लेस होगा। 50 नंबर आप ले गए, योर इंटरव्यू इनिशिएट फ्रॉम हियर। सपोज योर नेम इज अयोध्या सिंह, अयोध्या जी कहां से बिलोंग करते हो? मामला शुरू हो जाता है अयोध्या से। इन विच प्लेस, वाई अयोध्या इज फेमस पार्ट ऑफ दैट? बिकॉज इंटरव्यू इज एन एक्सचेंज ऑफ आइडिया, एक्सचेंज ऑफ थॉट। इंटरव्यू बहुत अच्छी परिस्थिति में होता है। मेरे बहुत सारे स्टूडेंट ने कहा कि सर रियली आई रिलिश अबाउट द इंटरव्यू, और इंटरव्यू में 150 प्लस बहुत आराम से नंबर आते हैं, बहुत आराम से आते हैं। शुरुआत होती है आपके नाम से, नाम हर आदमी जानता है ना, कॉन्फिडेंस है। जन्म कहां होता है पता है ना, उसका स्ट्रेंथ क्या है, वीकनेस से पता चलता है। और दूसरी चीज, आप लोग कभी मत छोड़ना अपनी हॉबी को, क्योंकि हॉबी पे आप 50 नंबर ले जा सकते हो अपने, ये याद रख लेना। हॉबी का कॉलम भी आप लोगों के पास होगा। इज दैट क्लियर? सो व्हाट इज दैट? एंड अगेन, हाउ यू वुड बी ए वेरी पावरफुल गाय टू फेस द इंटरव्यू बोर्ड? पेपर वन की जानकारी है, इतिहास की जानकारी है आप। सपोज आप सूरत में पैदा होते हो तो सूरत का हिस्टोरिकल फेसिट्स क्या है, ये जानकारी रखना होगा। सपोज आप अहमदाबाद में पैदा होते हो तो हिस्टोरिकल फीचर क्या है। सपोज आपका अयोध्या में जन्म होता है तो राम जन्मभूमि के बारे में जानते हो। वहीं से शुरुआत करते। दे वॉन्ट टू मेक यू इन अ वेरी कंफर्ट जोन। वो क्या चाहते हैं? आपको एक बहुत ही कंफर्ट जोन में ले जाए, और कंफर्ट जोन में जाने के बाद आपकी गुणवत्ता को वो ले सके, जान सके। आप ये ना कहोगे कि हमें ये जानता था, ये चीज नहीं पूछा गया। वो कोई सेक्शन को छूटने का मौका नहीं मिलता। बेसिकली क्या है? विचारों का आदान प्रदान। जैसे वर्तमान समय में पेगासस समस्या चल रही है, वो आपका विचार जानना चाहेंगे। अगर एक आईएएस अधिकारी आप होते हो, अगर आपके पीछे वो स्पाइन किया जाए तो वुड यू बी फेवर और नॉट टू? वो आपके बैलेंस आंसर को जानना चाहते हैं। ऐसा तो नहीं कि पक्षपाती हो, ऐसा तो नहीं कि पुराना प्रेजुडिस है। So this is the condition over there, and those who are going to very best part of that, those have a very sound background of paper 1, paper 2, paper 3, paper 4, because every section, every part is related with socio-economic, political and cultural condition. Is that clear? So ye cheez spasht ho gaya hoga aap logon ko puri tarah se ke optional ka importance kya hai, ऑप्शनल कैसा सेलेक्ट किया जाए, ऑप्शनल का इंपैक्ट क्या होगा, और खास कर करके मुख्य रूप से
from prelims to the mains examination over there. Is that clear? अब आपके सामने एक चुनौती सामने आती है कि आपको अच्छा क्या लगता है, आपका चॉइस क्या है, आपको समझ में क्या आता है. ये भी एक दूसरी प्राथमिकता बनती है कि कौन से सब्जेक्ट का, कौन से विषय वस्तु का अंडरस्टैंडिंग ज्यादा है, कम है. तो मैं आप लोगों को सजेस्ट करूंगा कि कभी भी ऑप्शन का चयन करो. सपोज कोई मेडिकल बैकग्राउंड से है, नो इशू. कोई इंजीनियरिंग बैकग्राउंड से है, नो इशू. लेकिन एक चीज पे जरूर ध्यान दो. जो कोई कहते हैं कि मेरा कॉमर्स है, या गुजरात में बहुत बच्चों का मोर देन 90% का एप्टीट्यूड क्या है, कॉमर्स. लेकिन मैं सजेस्ट करूंगा कि पेपर वन देखो, पेपर टू देखो, पेपर थ्री देखो, पेपर फोर देखो. इन सबों में से कोई एक डिसिप्लिन को लो, ताकि इसका मल्टीफेसेट इंपैक्ट पड़े. और वो चीज चूंकि जीएस आप पढ़ते हो, जीएस पढ़ते पढ़ते आपको समझ में आ जाता है कि हिस्ट्री अच्छा लग रहा है, पढ़ते पढ़ते समझ में आ जाता है कि सोशियोलॉजी अच्छा लग रहा है, पढ़ते पढ़ते समझ में आता है कि पॉलिटी पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन अच्छा लग रहा है, पढ़ते पढ़ते ये समझ में आ जाता है कि नाउ यू आर गोइंग टू अंडरस्टैंड इन अ वेरी गुड वे इट इज व्हाट आल्सो द पार्ट ऑफ कह सकते हैं हिस्ट्री. सो दिस वे ज्योग्राफी मे बी द पार्ट ऑफ दैट. तो दिस वे यू कैन टेक द, यू कैन से टेक द लीड ओवर देयर. तो इस प्रकार से पहली बार जो स्ट्रेटेजी को डिजाइन करोगे, डेवलप करोगे, आपके सामने जो एक विशेषता सामने नजर आती है, चयन करने की प्रक्रिया क्या होगी. चूंकि बहुत अच्छा सा अध्ययन करना पड़ता है पेपर वन का भी, पेपर टू का भी, पेपर थ्री का भी, पेपर फोर का भी, सतही तौर पे नहीं, उसकी डीप और कॉम्प्रिहेंसिव स्टडी की जाती है. तो एक चीज आप निष्कर्ष में पहुंच जाते हो कि इसमें आपकी अभिरुचि, इसमें आपका इंटरेस्ट, इट इज गोइंग टू बी डेवलप ओवर देयर. तो फिर उसके साथ जब अभिरुचि ज्यादा होगी तो आपका अंडरस्टैंडिंग डेवलप होगा. और इस प्रकार क्या देखेंगे कि सब्जेक्ट का चयन करना ऑप्शनल के लिए आसान हो जाएगा. आइए हम इसका एनालिसिस करते हैं कि विगत 8 से 10 वर्षों में किस प्रकार की परंपरा रही है, या किस प्रकार से चीजों का या सब्जेक्ट का या विषयों का चयन भी किया गया है इस संदर्भ में. अब यहां पे देखते हैं हम लोग कैटेगरी ऑफ ऑप्शनल पेपर की बात होती है कि ऑप्शनल पेपर की कैटेगरी किस किस रूप में दी गई है. व्हाट वे द ओके categories of optional. So what exactly is the part of that? Okay, so category of optional paper, if you talk about categories of optional paper in Indian discipline system, भारत में जो discipline system है, उस discipline system में education system को 3 part में बांटा गया है. जो पहला section क्या नजर आता है, ये commerce का है. जो दूसरा section नजर आता है, ये art का है. ये तीसरा section नजर आता है science का है.
तो जितने भी कॉलेज की परीक्षाएं या कॉलेज एजुकेशन डिग्री एजुकेशन है, इट हैज बीन सेग्रीगेटेड अंडर थ्री मेजर सेक्शन। इफ यू टॉक अबाउट दैट कि कॉमर्स लिया जाए तो कॉमर्स के लिए इकोनॉमिक्स नजर आता है, कॉमर्स एंड अकाउंटेंसी है, मैनेजमेंट है, मैनेजमेंट में कैट है, बहुत सारी है, एमबीए है, ये सारी की सारी प्रतिस्पर्धाएं हैं। तो अब तक जो मैंने आपसे डिस्कस किया, पेपर वन, पेपर टू, पेपर थ्री, पेपर फोर, देन एसे। अगर हम एसे की बात करते हैं तो एसे में इकोनॉमिक डेवलपमेंट से अगर कोई सेक्शन आता है तो जवाब दीजिएगा, लेकिन एसे भी एक एसे नहीं होता, मोर देन है ना, टू एसेज हैं, तो एसे का डायनामिक्स भी बदल रहा है। और क्या देखते हैं, जो ह्यूमैनिटीज का सेक्शन है, पॉलिटीज का सेक्शन है, उसमें से डायनामिक्स बहुत बदलते हैं, क्योंकि चेंजिंग सिनारियों में, पॉलिटिकल सिनारियों में चीजें अलग हो जाती। अब रही बात है कि ऑप्शनल में, सॉरी, अब रही बात अगर कॉमर्स किसी सेक्शन का ऑप्शनल अगर आप लेते हैं तो आप क्या देखेंगे, पेपर वन को कितना मदद मिला, जीरो, पेपर टू को कितना मदद मिला, जीरो, पेपर थ्री को थोड़ा सा मदद मिल रहा, जहां तक कि पेपर फोर इथिक्स का है क्या मिला, जीरो एडवांटेज मिला। तो क्या होगा, 500 नंबर के लिए उधर निरंतर प्रयास कर रहे हो, 1000 नंबर के लिए इधर निरंतर प्रयास कर रहे हो, 250 नंबर के ऐसे के लिए अलग प्रयास कर रहे हो। इंटरव्यू में पहला सवाल होता है इतिहास से, रिपब्लिक डे की बात की जाएगी, पॉलिटिकल कंडीशंस की बात की जाएगी, पेगासस की बात की जाएगी, जो रिलेवेंट चीजें हैं उसमें सबसे ज्यादा डोमिनेट करता क्या है, पॉलिटी और इंटरनेशनल रिलेशन, समसामयिक घटनाएं डोमिनेट कर जाती है। आपके से अगर सवाल उठता है अनदर पार्ट, तो वो चीजें डोमिनेट कर जाती है। इज दैट क्लियर? तो एक चीज आसान समझ में आ रही होगी, इसके ऊपर आप लोग विचार विमर्श कर सकते हैं, टू सम एक्सटेंट, टू व्हाट एक्सटेंट इट इज गोइंग टू हेल्प यू आउट इन ए डिफरेंट वे। ओके, नेक्स्ट वन आते हैं हम, नेक्स्ट वे आई शुड कम विद दैट, नेक्स्ट वे सेक्शन में हम आते हैं ह्यूमैनिटीज की बात करते हैं। ह्यूमैनिटीज एक बड़ा ही एक्सटेंसिव पार्ट है, जिसमें पॉलिटिकल साइंस है, हिस्ट्री है, ज्योग्राफी है, साइकोलॉजी है, सोशियोलॉजी है, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन है, यहाँ के एंथ्रोपोलॉजी भी सब्जेक्ट है ना, ये ह्यूमैनिटीज का सेक्शन आता है। और ये ऐसा सेक्शन है कि हिंदुस्तान के बहुत सारी यूनिवर्सिटीज में ये सब्जेक्ट को ज्यादा से ज्यादा पढ़ाया जाता है। और ह्यूमैनिटीज एक ऐसा सेक्शन है जिसका मैक्सिमम, आपने जो एनालिसिस किया, मैंने अभी डिस्कस किया आपको, पेपर वन की बात करते हैं, टू की बात करते हैं, थ्री की बात करते हैं या फोर की बात करते हैं, क्या देखते हैं कि मोस्ट ऑफ द पेपर्स आर कवरिंग टू द पार्ट ऑफ पॉलिटी है, हिस्ट्री है, ज्योग्राफी है, साइकोलॉजी है, सोशियोलॉजी है, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, यहाँ तक कि फिलोसफी और एंथ्रोपोलॉजी भी है। ये पेपर सबसे ज्यादा हेल्पफुल कहाँ पे है, पीटी में है, मेंस जीएस में है, यहां तक कि ऑप्शनल के चयन में भी आपकी सहायता करता है। इज इट क्लियर टू यू? एंड द थर्ड थिंग इज व्हाट, इट इज द मैटर ऑफ व्हाट, इट इज द मैटर ऑफ साइंस। अब जो बात करते हैं हम लोग, किसकी बात करते हैं, साइंस की बात करते हैं। और जब साइंस की चर्चा करेंगे हम लोग, व्हाट इंपॉर्टेंट सिग्निफिकेंट थिंग वी फाइंड ओवर देयर, अगर जहां साइंस की बात करते हैं या साइंस के डेवलपमेंट की बात करते हैं, व्हाट सिग्निफिकेंट थिंग वी फाइंड ओवर हियर,
Okay, now the matter question arises regarding the section of science. If you talk about the science, what is important thing we find over here? We find about animal husbandry and what we can say veterinary. Another thing is what the science. Science ki baat karte hain, botany is there, zoology is there, engineering is there, chemistry, medicine, science and physics and zoologies are there, isn't it? अब मैं सवाल करूं आपसे, क्या पेपर वन में एनिमल हस्बेंड्री से कितने सवाल आ पाएंगे? नील, ज्यादा से ज्यादा इकोलॉजी एनवायरनमेंट में एक या दो सवाल के जवाब मिल सकते। दूसरी चीज क्या नजर आती है? साइंस एंड टेक के सवाल इससे जरूर आ सकते हैं, जो मैक्सिमम 20 मार्क्स के सवाल होते हैं, मैक्सिमम। चाहे पीटी की बात करते हैं तो 5-7 या 10 नंबर का हो सकता है। मेंस में ज्यादा से ज्यादा साइंस एंड टेक्नोलॉजी के 20-30 मार्क्स के सवाल आपके पास आते हैं। सिविल इंजीनियरिंग की बात किया जाता है, साइंस एंड टेक में उसको सहायता मिलेगा 15-20 नंबर। देन मेडिसिन की बात करते हैं, कोई फायदा एडवांटेज नहीं है। फिजिक्स और जूलॉजी की बात करते हैं, अगेन मैक्सिमम बेनिफिट मिलता है 50 नंबर का, सबको कुल मिलाकर के देखा जाए तो। ये आपके सामने एक चुनौती सामने आ जाती है, ये खुला हुआ मैदान होता है कि आप अगर किसी एप्टीट्यूड को लेकर के चल रहे हो कि मेरा कॉमर्स अच्छा है, मेरा वेटनरी साइंस अच्छा है, मेरा एग्रीकल्चर साइंस अच्छा है, बहुत अच्छी बात है। यूपीएससी कहता है कि लिटरेचर से लेके हर भाषा को आप रख सकते हो बच्चे, हर को आजादी है, लेकिन स्ट्रेटेजी कौन तैयार करेगा? आप तैयार करो, चूंकि आपको नोबेल लॉरिएट नहीं होना, यू वॉन्ट हैव टू बी यू कैन से फिलोसफर, यू हैव टू क्लियर योर एग्जामिनेशन। आपके सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि प्रतिस्पर्धा परीक्षा को आप कैसे कंपीट करते हो, हाउ यू आर गोइंग टू क्रैक द एग्जामिनेशन ओवर देयर। दिस इज द सिग्निफिकेंट पार्ट यू शुड हैव टू अंडरस्टैंड ओवर देयर। ओके, तो कीपिंग इन व्यू ऑफ दैट, व्हाट एग्जैक्टली द डिफरेंसेस वी फाइंड ओवर देयर, जो डिफरेंसेस हम लोगों को नजर आता है, द वे यू हैव टू सी ओवर देयर, आइए हम देखते हैं, ट्रेंड एनालिसिस करते हैं पिछले 5-4 साल में, क्योंकि ट्रेंड वी शुड हैव टू फॉलो ओवर देयर। क्योंकि पहले क्या होता था, मैथमेटिक्स में बहुत मार्क्स आ गए, आईआईटी के बच्चों का सिलेक्शन खूब हो रहा है, इम्बैलेंस कंडीशन था, लेकिन 2013 के बाद ये पूरा की पूरा डायनामिक साइकोमोटर पूरी तरह से चेंज हो जाता है ना। अब ट्रेंड्स की बात करते हैं, ट्रेंड्स ऑफ ऑप्शनल, ज्योग्राफी इज द मोस्ट प्रेफर्ड ऑप्शनल, अभी ट्रेंड्स के हिसाब से देखा जा रहा है। जब ज्योग्राफी इज यूपीएससी की बात अगर करते हैं, प्रेफर्ड है, ज्योग्राफी इज हाईली रिसोर्सफुल सब्जेक्ट एंड सक्सेस रेट ऑफ ज्योग्राफी यू कैन ऑप्शनल अबव 5%, इसका रेशियो कितना है, अबव 5%, इट इज हाईली स्कोरिंग सब्जेक्ट, ये चीज एनालाइज किया गया है। अनदर इंपॉर्टेंट थिंग वी नोटिस ओवर हियर इज व्हाट, हिस्ट्री। जब हिस्ट्री की बात करते हैं उसमें 5% है। What is that? Note down the percentage. It is what? 5%. 5% का मतलब क्या हुआ? अगर 100 बच्चे हैं ऑप्शनल वाले तो 5 बच्चे जरूर होंगे. Okay. Another is what? History optional. History overlap with the general studies, prelims, mains contain portion from the history. History की सबसे बड़ी विशेषता क्या है? ये सबको overlap करता है. This is one of the significant part. Most of the topic in history will also be helpful in essay paper. और क्या देखते हैं? इसके जो most of the direct topic है, वो किस पे help करते हैं? क्योंकि culture heritage direct topic होता है, और वो direct topic किसका है? Essay का है, और वो history का part है, culture heritage का part. And there is ample study material available for this. और सबसे ज़्यादा अगर study material आपके पास available है, किसके लिए है available? हिस्ट्री के लिए। तो एक सबसे बड़ी समस्या क्या नजर आती है, अगर आप साइंस का पेपर लेते हो, मेडिकल साइंस में कहीं कोचिंग नहीं है। अगर आप फिजिक्स की बात करते हो, वेरी रेयर, इफ यू टॉक अबाउट मेडिकल साइंस एंड इंजीनियरिंग, वेरी फाइन कोचिंग सेंटर एंड द टीचर्स एंड द मेंटर्स एंड द बुक्स आर अवेलेबल फॉर यू। लेकिन इसमें क्या देखते हैं, प्लेथोरा ऑफ मटीरियल्स आर अवेलेबल, टीचर्स आर अवेलेबल, मेंटर्स आर अवेलेबल, तो दिस वे You can fulfill your strategy over there. उस प्रकार से देखते हैं। अब क्या देखते हैं? अगर देखते क्या है, 1074 बच्चे 217 में पास हुए और 3870 बच्चे 2016 में पास हुए, दो
20,000 यानी 2090 2015 में 2014 का आंकड़ा है। और भी आंकड़े की जब बात करते हैं तो ओवरऑल जो रेशियो हो जाता है कुल मिला के देखा जा सकता है ये 6% है। जस्ट इमेजिन अबाउट दैट टू। और जो सबसे बड़ी विशेषता है, हिस्ट्री इज ऑल द टाइम स्टेबल। बहुत सारे ऑप्शनल पेपर आए, किसी जमाने में साइकोलॉजी था बहुत बच्चे करते थे गायब, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन अभी फिर राइज हुआ है, उसके पहले फिर गायब, लेकिन हिस्ट्री सिंस द बिगनिंग टू द रिसेंट पीरियड इट इज स्टेबल। 100 में 6 बच्चे की श्योरिटी है, दैट इज वन ऑफ द यू कैन से इंपॉर्टेंट पार्ट ओवर देयर। इसका रेशियो ज्यादा होता है। अनदर थिंग, पॉलिटिकल साइंस एंड इंटरनेशनल रिलेशंस की बात कीजिएगा, ये प्रेजेंट टाइम में ये डोमिनेट कर रहा है, प्रेजेंट टाइम में डोमिनेट कर रहा है। और एक और चीज जरा सा बैक किया जाए इसको, सो बिफोर दिस वन व्हाट इंपॉर्टेंट थिंग इज दैट इफ यू टॉक अबाउट हिस्ट्री, हिस्ट्री इज ऑलवेज 98% स्टैटिक नोटेड डाउन। हिस्ट्री 98% स्टैटिक है या 95% इट इज स्टैटिक। एंड व्हाट आर द एडवांटेजेस ऑफ स्टैटिक, वंस यू हैव रेड, वंस यू रिमेंबर, वंस यू अंडरस्टैंड अबाउट दैट इट इज स्टेबल, इट इज नॉट गोइंग टू रिड्यूस। एक बार आपने पढ़ लिया, एक बार आपने नोट प्रिपेयर कर लिया, तो फिर से आपको परेशानी की समस्या नहीं है। और फिर आप क्या करोगे, हिस्ट्री इज गोइंग टू बी कनेक्ट विद पेपर वन, एप्लीकेशन उसका चारों पेपर के साथ साथ इससे और इंटरव्यू में भी है। इज दैट क्लियर? तो दिस इज द एडवांटेज ऑफ द मोस्ट स्टैटिक पेपर। सो फॉर ज्योग्राफी इज कंसर्न, ज्योग्राफी इज 80% स्टैटिक, 20% डायनामिक, 20% जो ज्योग्राफिकल चेंजेस हो रहे हैं वॉल्केनो से लेकर करके, वेस्टर्न विंड से लेकर करके, सुनामी से लेकर करके, मेनी मोर थिंग्स हैज आल्सो केम टू प्रोमिनेंस ओवर हियर। तो ज्योग्राफी में 20% डायनामिक्स है, फॉरेस्ट फायर मेनी मोर थिंग्स आर विद दैट टू, सो 20% डायनामिक्स आर देयर। यू शुड हैव टू बी वेरी मच अलर्ट रिगार्डिंग द करेंट सेक्शन ऑफ ज्योग्राफी ओवर देयर। इज दैट क्लियर? एंड द थर्ड थिंग इज वॉट, पॉलिटिकल साइंस एंड इंटरनेशनल रिलेशन। इफ यू टॉक अबाउट पॉलिटिकल साइंस एंड इंटरनेशनल रिलेशन, नोट इट डाउन, 30% डायनामिक, 30% डायनामिक एंड 70% स्टैटिक। 70% डायनामिक स्टैटिक का मतलब क्या है, 70% आपका सिलेबस स्टैटिक है, लेकिन 30% बहुत इट मैटर्स ए लॉट, व्हाट पॉलिटिकल चेंजेस हैज टेकन प्लेस, हाउ द गवर्नमेंट इज गोइंग टू चेंज ओवर देयर, एंड व्हाट आर द पॉलिटिकल सिस्टम प्रिवेलिंग ओवर देयर, नेशनल एंड इंटरनेशनल पार्ट इज ऑल्सो देयर। So what is that? It is a scoring, undoubtedly the students are doing well, but one problem, critical thing is that you should have to be alert, and current part should be not neglected part of that. To kya dekhte hain usme, jo visheshta kya nazar aati hai, wo 70% static hai, 30% dynamic hai. It means regularly you should have to go for newspaper, and all these paper, पॉलिटिकल साइंस इज गोइंग टू हेल्प यू आउट ए लॉट इन पेपर सेकेंड, पॉलिटी गवर्नेंस एंड आईआर, एंड पेपर टू में भी इसकी बहुत बड़ी उपयोगिता है। किसकी? पॉलिटिकल साइंस की। एंड पॉलिटिकल साइंस, अपार्ट फ्रॉम पॉलिटिकल साइंस, द पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन इज ऑल्सो वेरी वेरी सिग्निफिकेंट पार्ट ओवर देयर, बट द पॉलिटिकल पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन इज 45-50% इट इज डायनामिक, and it is what 40-45% it is a static. It means if you lose to read out regularly newspaper, you are going to lose a mileage, a big thing you are going to lose with that. Aap lose karoge. So what is that? And it is again going to help you out for interview mein bahut madad karega public administration, paper 2 mein bahut madad karega public administration. This way it is going to help you out. यहां तक कि ऐसे में भी उसकी बहुत उपयोगिता है। लेकिन फाइनल अगर बात करते हैं, मैंने डिस्कस किया ज्योग्राफी की बात की, हिस्ट्री की बात की, पॉलिटी की बात की, है ना, और जो बात पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन की भी, यहां की सोशियोलॉजी, नोट इट डाउन, सोशियोलॉजी इज ऑल्सो वन ऑफ द सिग्निफिकेंट पार्ट ओवर देयर, बट सोशियोलॉजी इज अगेन, इट इज 80% स्टैटिक एंड 20% डायनामिक। ये 80% क्या है? स्टैटिक है।
लेकिन 20% डायनेमिक है, सोशल चेंजेस हो रहे हैं, कल्चरल चेंजेस हो रहे हैं, द क्वेश्चन इज गोइंग टू आस्क टू यू. सो गिविंग अ कंप्लीट एनालिसिस ओवर देयर, अगर इन सभी चीजों का अवलोकन मूल्यांकन अगर हम करते हैं तो इस निष्कर्ष पे पहुंचते हैं कि इसमें सबसे ज्यादा एज किसको है, इट इज हिस्ट्री, बिकॉज इट इज गोइंग टू सपोर्ट यू इन पेपर वन ऑफ द जीएस. व्हाट वी कैन से, पेपर वन ऑफ द जीएस 65%. इट इज गोइंग टू हेल्प यू आउट इन द पॉलिटी सेक्शन, इट इज मोर देन 45%, बिकॉज जितना भी इंटरनेशनल रिलेशंस है उसका आधार है वर्ल्ड हिस्ट्री. जितना भी इंटरनल सिक्योरिटी की बात होती है वो सोशल मूवमेंट से रिलेटेड है, हिस्ट्री. अगर इकोनॉमिक्स की बात करते हैं, बेसिक इंडियन इकोनॉमी का जो पॉलिटिकल इकोनॉमिक्स एक नया टर्म है, मैं आपको बता दूं, द टर्म इज नोन एज, यहां पे इकोनॉमी के प्रोफेसर भी बैठे हैं इस क्लास में इसलिए मैं बात करना चाह रहा हूं, द टर्म इज पॉलिटिकल इकोनॉमिक्स. पॉलिटिकल इकोनॉमिक्स एंड द पॉलिटिकल इकोनॉमिक्स इज दैट विच इज द रूट ऑफ इंडियन इकोनॉमी. इंडियन इकोनॉमी का रूट क्या है, द रूट ऑफ इंडियन इकोनॉमी इज वॉट, इट इज पॉलिटिकल इकोनॉमी. एंड वॉट इज पॉलिटिकल इकोनॉमिक्स, दिस इज वॉट वी कैन से दैट कैपिटलिज्म. Then mercantilism. Mercantilism. Then another important part regarding that is, you can say that it is what? Marxism. It is what? Colonialism. Then you can talk about what we can say that mixed economy. So these are what we can say. These are what we can say political economics. Without the political economics, economics can't stand. If you talk about drain of wealth, the concept of drain of wealth came to prominence in India. That was called, the term is what? Economic nationalism. बात क्या आती है? Economic nationalism. And this theory was given by Dada Bhai Nauroji, the drain of wealth theory. So what is that? The core of economy, international economy is what? It is history. And it is the part of world history and all. So this way, what we reach to the conclusion, and you can draw out a conclusion, mere pure ke pure avlokan se, main pure ke pure analysis se, interpretation se, aap is nishkarsh pe pahunch sakte hain ki apne anubhav, apne abhiruchi, apne interest, ya phir keh sakte hain apni yogyata ke anusar aap apne optional ka chayan kar sakte hain aur apne optional ki bhumika aap samajh sakte hain. क्योंकि अब तक जो आंकड़ा मैंने देखा है पिछले 20 वर्षों से, फाइनल सिलेक्शन उन्हीं का होता है जिनके ऑप्शनल और ऐसे अच्छे होते, अदरवाइज बाउंड्री लाइन से बैक कौन होता है जिसका ऑप्शनल और ऐसे गड़बड़ हो जाता है. सो दिस वे दिस लेक्चर इज डिलीवर्ड फॉर यू. आई थिंक इट विल हेल्प यू अलॉट ऑफ प्रोवाइडिंग चूजिंग द ऑप्शनल पेपर एंड हाउ टू अप्रोच द ऑप्शनल पेपर. In this way, the second session of this series, I will take part over there. The second section would be, according to your choice, approach to tackle the optional paper. Optional paper ko aap kaise padhenge, uske understanding ko kaise develop karenge, how this optional paper is going to help you out in a multi-faceted way, taki optional ko lene ke baad aapke sabhi ke sabhi vishay aasan kaise ho jayenge. एक चीज मैं दावे के साथ कह सकता हूं अपने अनुभव के आधार पर कि यह ऑप्शनल पेपर का जो सबसे बड़ा आपके जीवन में लाभ होगा, यानी जीवन में लाभ का मतलब यूपीएससी परीक्षा प्रतिस्पर्धा को कंपीट करने में क्या होगा, कि इससे बचे हुए टाइम में आप अपने लिखने की कैपेसिटी, अपने राइटिंग स्किल को बढ़ाएंगे. क्योंकि बगैर राइटिंग स्किल के
यूपीएससी की प्रतिस्पर्धा प्रतियोगिता में सफल होना असंभव है, मुश्किल ही नहीं है, असंभव है। तो पीटी तक जाना ही एक कहा जा सकता है सार्थकता नहीं है। तो इसलिए जो सबसे पहला उद्देश्य ध्यान में रखिएगा कि जब ऑप्शनल पेपर आप रखते हैं तो दो तीन चीजों का ज्ञान बढ़ेगा, आपकी राइटिंग स्किल बढ़ेगी, आपकी न्यूज़पेपर अंडरस्टैंडिंग बढ़ेगी, करंट अफेयर्स की क्षमता और भी ज्यादा योग्यता बढ़ेगी, और इस कारण ये आपको एक शक्ति प्रदान करेगा। आप लोगों को ये लेक्चर को सुनने के लिए पीसफुल्ली मेनी मेनी थैंक्स फॉर यू। और याद रहे कि कोई भी डाउट्स हो आप कमेंट जरूर लिखिए, पावरफुल्ली लिखिए, सजेशंस लिखिए, मैं चाहूंगा कि टाइम टू टाइम कॉपरेट करूं। और जो दूसरा सीरीज इस पे मैं डील करूंगा कि आपका ऑप्शन पढ़ने का अप्रोच कैसे होगा, ऑप्शन को कैसे टैकल करेंगे, और साथ ही साथ ऑप्शन पेपर को लिखेंगे कैसे, राइटिंग स्किल के ऊपर भी, वो शायद तीसरा सीरीज हो जिसको मैं डिस्कस करूंगा। थैंक यू वेरी मच, कीप हेल्दी एंड हैप्पी। थैंक यू, ऑल द बेस्ट। थैंक यू।